नमस्कार, आप देख रहे हैं एमपी न्यूज 24 और मैं हूं आपके साथ छवि। पवई में रविवार को सुबह लगभग 10 बजे तेज बारिश होने से निचले इलाके जलमग्न हो गए हैं। सड़कों पर 1.5 फीट पानी घंटों भरा रहा। झंडा बाजार से कन्याशाला मार्ग खटिक मोहल्ले से झंडा बाजार मार्ग में अधिक पानी होने से लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। उक्त समस्या की मुख्य वजह नगर में व्यवस्थित नालियों का अभाव और सड़कों तक फैला अतिक्रमण, नालियों के ऊपर निर्माण, बारिश के दिनों में पानी निकासी में बाधा साबित बन रहा है, जिस और यहाँ के जिम्मेदार अधिकारी एवं संबंधित विभाग कभी गंभीर नहीं हुआ, जिसका खामियाजा लोगों को भुगतना पड़ता है। बारिश में पानी निकासी की समस्या और 12 महीने यातायात प्रभावित होता रहता है। प्रशासन को जनहित को ध्यान में रखते हुए स्थायी समाधान करने की कार्यवाही करना चाहिए। एमपी न्यूज 24 के लिए पवई से रविशंकर सोनी की रिपोर्ट। पानी कम हो रोड को का है।